हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे खांसी की दवाई के बारे में, जिसका जो नाम है कोडिस्टार DX, जो कि एक जेनरिक दवाई है और मार्केट में इसकी जो अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है और इसका जो प्राइस चल रहा है इसका है 102 रुपये और 50 पैसे। तो ये जो दवाई है खांसी के लिए बहुत ही असरदार दवाई है और शुगर फ्री भी है साथ साथ, तो ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। तो जिस किसी को भी खांसी हो, सूखी खांसी को, उसके लिए सबसे बेस्ट दवाई है। तो दोस्तों, इस दवाई को आप देखें और मार्केट में जाके आप इजीली इसको परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।